हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल ऑल इन वन विद एकता। मैं हूँ एकता। आज की वीडियो में फिर से एक नई रिव्यू लेके आई जो है ब्लाउज की रिव्यू। एंड मैंने इसे परचेज किया था फ्लिपकार्ट से। मैंने फ्लिपकार्ट से 2 ब्लाउज परचेज किए थे, तो मैं आपके साथ वो रिव्यू शेयर कर रही हूँ। आई होप आप लोग को अच्छा लगेगा। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल पे न्यू है तो मेरे चैनल कर दीजिएगा सब्सक्राइब। साथ में आएगा एक छोटा सा बेल आइकन जिसे आप प्रेस करेंगे ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊंगी सबसे पहले आपके पास नोटिफाइड होगा। एंड गाइस, वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे, थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा। दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो शेयर कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाय गाइस, तो फर्स्ट वाली जो मैंने ब्लाउज परचेज की थी वो इस तरीके के रैपर में मुझे पैक मिला था फ्लिपकार्ट से। यहाँ पे आपके एड्रेस या फिर वहाँ के एड्रेस मेंशन होते हैं और उसके बाद यहाँ पे एक वाइट कलर के रैपर में पैक था ये ब्लाउज। एंड कुछ इस तरीके का लुक है इस ब्लाउज का। ये ग्रीन एंड गोल्डन कॉम्बिनेशन में है। इस पे जो डिज़ाइन है वो जरी वर्क किया हुआ है और बहुत ही अच्छे से स्टिच है, बिल्कुल भी निकलने वाला नहीं है और काफ़ी सॉफ्ट है। इसका जो फैब्रिक है मुझे पसंद है। फैब्रिक इसका है कॉटन ब्लेंड और ये देख सकते हो आपको इस तरीके का लुक आता है इस ब्लाउज का। यहाँ पे आपको जो नेक की डिजाइन दी हुई है वो बोट नेक डिजाइन दिया हुआ है और स्लीव्स आपको मिल रहा है 3/4 साइज की स्लीव्स है, या फिर आप इसको क्वार्टर स्लीव्स या रेगुलर स्लीव्स भी बोल सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस तरीके का आपको डिजाइन मिल रहा है। यहाँ बैक साइड में आपको जो डिजाइन मिल रहा है नेक के, वो भी आप बहुत सारे ब्लाउज में अभी ट्रेंड में देखते होगे या फिर आप खुद स्टिच करवाते होगे। इस तरीके की डिजाइन मुझे अच्छी लगती है ये वाली डिजाइन। तो ये काफी खूबसूरत सा एक लुक दे रहा है। 4 बटन्स मिल रहे हैं टाइटली सिक्योर हो जाने के लिए। तो ये बटन्स भी काफ़ी अच्छे हैं फ्रंट में एंड ऊपर में एक नहीं सॉरी 2 बटन्स आपको मिल रहे हैं टाइटली। ये भी काफ़ी अच्छे से सिक्योर हो जाता है। इसकी जो रेंज मुझे पड़ी थी 799 यानी कि 800 में मुझे मिला था एंड मुझे काफ़ी पसंद आया ये। तो आप एक बार चेक कर लेना फ्रेंड्स। अगर आपको लेना हो तो आप एक बार लिंक पे जाके चेकआउट कर सकते हो। यहाँ मैं बहुत ही नज़दीक से दिखा रही हूँ, काफ़ी लाइट में आपको दिखा रही हूँ कि कितना ज़्यादा इसमें लाइटनेस है। जो जरी वर्क किया हुआ है, अगर आप किसी फंक्शन में पहनते हो तो काफ़ी अच्छा लगेगा। और अंदर में जो फैब्रिक है ये मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कौन सी फैब्रिक है, बट इससे आपको कोई भी स्किन की प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो आप इसे पहन सकते हो। मुझे इसका फैब्रिक का कोई भी आइडिया नहीं है। ये आप डिज़ाइन देख सकते हो। डिज़ाइन मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी, कलर कॉम्बिनेशन मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। तो अगर आपको लेना हो फ्रेंड्स तो आप एक बार चेक कर लेना। तो सेकेंड जो मैंने ब्लाउज परचेज किया था वो भी सेम रैपर में मुझे रिसीव हुआ था फ्लिपकार्ट से। एंड जैसा कि मैंने बोला यहाँ पे एड्रेस वगैरह मेंशन होते हैं यहाँ फ्लिपकार्ट के रैपर पे, तो वही यहाँ पे रैपर पे मेंशन है। तो चलिए अब ब्लाउज की बात करते हैं। ब्लाउज है नेवी ब्लू कलर का और काफ़ी खूबसूरत सा एक लुक आएगा। ये वाली ब्लाउज जो है आपको ईजिली फ्लिपकार्ट की साइट पे अवेलेबल है और ये 9 डिफरेंट कलर में मिल रहे हैं फ्रेंड्स। तो अगर आपको दूसरे कलर के लेने हैं तो आप वो चेक कर लेना कि आपको कौन सी कलर ज़्यादा अच्छी लग रही है। फर्स्ट वाला जो ब्लाउज मैंने बताया वो भी आपको 2 या 3 कलर में मिल रहा है। एंड यहाँ आप देख सकते हो जो डिज़ाइन दी हुई है वो भी जरी वर्क है, बट यहाँ पे छोटे छोटे लिप्स बने हुए हैं। ये काफ़ी अच्छा है एंड नेक भी बोट नेक है, बट नेक पे यहाँ पे आपको पाइपिंग दी हुई है ब्लू कलर की, जो काफ़ी अच्छा एक लुक दे रहा है। फर्स्ट वाले ब्लाउज में कोई पाइपिंग नहीं थी एंड यहाँ पे आपको पाइपिंग मिल रही है। इवन आपको जो पाइपिंग मिल रही है आपके स्लीव्स पे भी मिल रहा है। पूरी ब्लाउज पे काफ़ी अच्छा सा पाइपिंग किया हुआ है एंड आपको मैं काफ़ी क्लोज से दिखा रही हूँ गाइस। ये आप देख सकते हो इस तरीके की डिज़ाइन है यहाँ पे। एंड इसकी जो लेंथ है, आप फ्री साइज की अगर पहनना चाहते हो तो फ्री साइज की मिल रही है। अगर आपको साइज की इशू हो रही है तो आप इसे ओपन कर सकते हो। आप देख सकते हो मैंने इसे ओपन कर दिया है क्योंकि मुझे साइज की प्रॉब्लम थी और मुझे फ्री साइज के चाहिए थे, तो मैंने इसे साइड से स्लीव्स को सारी चीज़ों को मैंने ओपन कर दिया था। एंड इसका जो स्लीव्स है वो आपको हाफ स्लीव्स मिल रहे हैं। एंड इसके फैब्रिक की जो बात करती हूँ तो फैब्रिक आपको इसका सिल्क मिल रहा है। सिल्क, कॉटन सिल्क जो आते हैं उस तरीके की फैब्रिक आपको मिल रही है। ये मुझे मिला था 649 में एंड काफ़ी अच्छा सा एक ब्लाउज पीस आपको अवेलेबल हो जाएगा। इसके भी अंदर आप सेम मटेरियल है बट थोड़ा सा चेंज है। मुझे नहीं पता कौन सा मटेरियल यहाँ पे, क्योंकि कोई भी चीज़ मेंशन नहीं है कि कौन सा इसके अंदर वाला जो फैब्रिक है उसको क्या बोलते हैं। तो ऊपर से जो फैब्रिक है काफ़ी सॉफ्ट है। मुझे फर्स्ट वाले ब्लाउज से ज़्यादा सॉफ्ट ये वाली लगी थी। इसका लेंथ मैं आपको बता देती हूँ, ये हाफ स्लीव्स है बट मेरे हैंड से ये 1/2 हैंड आया था। तो आप अपने स्लीव्स के लेंथ के अकॉर्डिंग चेक कर लेना कि कितनी लंबी ये आपको आएगी। अगर आपको पसंद आ रहा है ये वाली ब्लाउज तो आप एक बार चेकआउट कर सकते हो। मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मैं शेयर कर दूंगी, आप वहां से चेक कर लेना। तो चलिए अब इसके बैक साइड की मैं डिज़ाइन दिखा देती हूँ।
तो बैक साइड में भी सेम आपको जो फर्स्ट वाले में थे वो इसी तरीके के नेक है, बट थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे ये कि वहाँ पे बटन्स लगे हुए थे ऊपर में, यहाँ पे बटन्स नहीं है। यहाँ पे आपको 2 डोर दिए हुए हैं, डोरी जो होते हैं उस तरीके का आपको दिया हुआ है। यहाँ पे आपको लटकन भी क्लॉथ में ही मिल रहे हैं, उस तरीके के लटकन आपको नहीं दिए हुए हैं। बट यहाँ पे इसकी जो लेंथ थोड़ी सी और लंबी होती तो ज़्यादा सा खूबसूरत सा लुक आता। बटन्स आपको नीचे से दिए हुए हैं जो 5 बटन्स हैं, तो इसको सिक्योर करने में काफ़ी अच्छे से सिक्योर हो जाता है। यहाँ पे बटन की इशू नहीं है, टाइटली सिक्योर हो जाएगा। बट अगर आपको इसके साइज वाइज की इशू है, मैंने इसे फ्री साइज में मंगाया था, बट फिर भी ये काफ़ी अच्छे से यहाँ स्टिच किया हुआ था, तो फिटिंग नहीं आ रही थी, तो साइड से खोलना पड़ा। नीचे में भी पाइपिंग दी हुई है ब्लू कलर की। तो ये थी मेरी सेकेंड वाली ब्लाउज। एंड कप्स भी आपको मैं दिखा दूँ तो 2 कप्स आपको अवेलेबल हो रहे हैं यहाँ, और बहुत ही अच्छा सा मुझे ये ब्लाउज लगा था। तो आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कीजिएगा। मिलते हैं फिर से इस टाइप की नई वीडियो के साथ, नई रिव्यू के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।